रहीम यार खान में गुज़श्ता रोज पेश आने वाले ट्रेन हादसे के बाद लाहौर पहुंचने वाली रेलगाड़ियां ताखीर का शिकार हैं। ट्रेनें लाहौर लेट पहुंचने के बायस कराची के लिए भी ताखीर से रवाना हो रही हैं। कराची रवाना होने वाले मुसाफिरों को रेलवे स्टेशन पर कई घंटे इंतजार करना पड़ा। 6 बजे का टाइम दिया था उन्होंने, शालीमार 6 बजे आएगी और यहाँ से चल पड़ेगी। अभी तक बैठे, ना गाड़ी है, ना कोई है, ना किसी ने बताया है। शालीमार एक्सप्रेस के लिए वेट कर रहे हैं। 6 बजे जाना था गाड़ी ने और अब तक काफ़ी वेट कर रहे हैं और लेट हो गया, अब तक गाड़ी नहीं आई है। मुसाफिर कहते हैं शालीमार एक्सप्रेस को सुबह 6 बजे रवाना होना था, सुबह 4 बजे से इंतजार में है। रवानगी का हतमी वक्त नहीं बताया जा रहा। 6 बजे का टाइम बताया गया था, 4 बजे स्टेशन पे आए हुए हैं, अभी तक कोई आसरा नहीं है और जलील ख्वार होके रह गए। तकरीबन 4 घंटे हो गए हम यहाँ पे बैठे हुए और ना कोई अभी तक ट्रेन आई है, ना इंतज़ामिया की तरफ से कोई पूछगछ है और जलील ख्वार हो रहे हैं, ऐसे जैसे बेआसरा बैठे हुए हैं अभी रोडों पे। जाफर एक्सप्रेस, ग्रीन लाइन, शाह हुसैन, तेजगाम और कराची एक्सप्रेस समेत दीगर ट्रेनें भी गैर मुतवक्के तौर पर ताखीर का शिकार हैं। 7 घंटे की ताखीर से शालीमार एक्सप्रेस तो लाहौर रेलवे स्टेशन पहुँच गई, ताहम दीगर शहर के मुसाफिर ताहाल ट्रेन के मुंतजिर हैं। कैमरामैन शहबाज अली के साथ अतीक मलिक, आज न्यूज़, लाहौर।